देखिए कितने अच्छे अच्छे फूल हैं यहाँ पे। रोज़, रेड रोज़, ये इधर हो गया अपना वाइट रोज़। हम जलालाबाद आए हुए हैं दीदी से मिलने, अभी आपको मैं दीदी दिखाऊंगी। बहुत अच्छा लग रहा है। ये हम जलालाबाद आए हुए हैं अपनी दीदी को देखने। इनकी तबीयत ठीक नहीं थी